Good morning, students. From today, we are going to start our new syllabus of PT 2. And we are starting our syllabus with chapter number 5 of History, the Vedic Age. Students, before we start the chapter, we have learned how in the previous chapter, we study about the past with the help of archaeological and literary sources. हमने अपने प्रीवियस चैप्टर में अपने पास्ट को जानने के लिए हाउ द आर्कोलॉजिकल एंड लिटरली सोर्सेज हेल्प करते हैं वो हमने अपने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था. इन दिस चैप्टर वी विल लर्न अबाउट सम एंशियंट लिटरली सोर्सेज एंड व्हाट वी कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम देम अबाउट दिस दैट पीरियड. और इस चैप्टर में हम लिटरली एंशियंट लिटरली सोर्सेज, लिटरली मीन्स होते हैं जो लिखे हुए पाए जाते हैं. आर्कोलॉजिकल सोर्सेज स्टूडेंट वो होते हैं जो हम जिनको एक्सक्लेवेशन से निकालते हैं, वो आर्कोलॉजिकल सोर्सेज हैं. और लिटरेरी सोर्सेज हैं जो हमें रिटन फॉर्म में मिलते हैं. तो इन दिस चैप्टर वील स्टडी अबाउट सम एंशियंट लिटरेरी सोर्सेज. इस चैप्टर में हम कुछ एंशियंट लिटरेरी सोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे और जो हमें वैदिक एज के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती हैं. बिफोर वी स्टार्ट द चैप्टर, लेट्स हैव सम की पॉइंट्स विच वी विल स्टडी इन फर्दर इन दिस चैप्टर. First one is about the origin of the Vedic age. Second one, what are the early Vedic and the later Vedic texts? About the social and economic life during the Vedic age. And last one is about the Calcolithic age. Clear student, these are the important points which we will discuss further in this chapter. Now let's start the chapter. The Vedas, oldest composition books of India. The Vedas are the oldest text composed in India. They are a collection of ancient religious texts. Vedas जो है oldest composition है India की, सबसे पुरानी books हैं Vedas की जो मानी जाती हैं कि oldest composition of India. और they are the collection of ancient religious texts. और वो एक collection है किसका, ancient religious texts का. The Vedas originate from the word Ved, which means knowledge. Vedas जो हैं उनका originate means होता है ना, वो कहाँ से निकले हैं Vedas, from a word Ved, एक word है Ved जिससे बना है Vedas, और Ved word का meaning होता है knowledge. The four Vedas are the Rig Veda, Sam Veda, Yajur Veda and Athar Veda. Student, these are four important Vedas. Again, I am repeating, Rig Veda, Sam Veda, Yajur Veda and Athar Veda. The date of composition of these texts is highly contested among the historian who study these texts. Ki date of composition, ki ye Ved jo hai, Rig Veda, Sam Veda, Yajur Veda, ye kab likhe gaye? इनकी डेट के बारे में जो हिस्टोरियन हैं वो अभी भी कंफ्यूज हैं कि कब लिखे गए थे, कौन सा जो वेदा है वो कब लिखा गया, इसके बारे में अभी भी हिस्टोरियंस के बीच में कंफ्यूजन है. दे हैव सजेस्टेड वेरियस डेट, इसलिए उन्होंने अलग अलग अपने अलग अलग डेट सजेस्ट की हैं. हाउएवर मेनी हिस्टोरियन बिलीव दैट अर्ली वैदिक टेक्स्ट वर कंपोज्ड अराउंड 1500 टू 1000 BCE. कि कुछ जो हिस्टोरियंस हैं उनका ये मानना है, उनका विश्वास है, बिलीव है कि अर्ली जो वैदिक टेक्स्ट है वो कंपोज किया गया, वो लिखा गया बिटवीन 1500 टू 1000 BCE में लिखा गया. एंड द लेटर वैदिक टेक्स्ट वर कंपोज अराउंड 1000 टू 600 BCE. और जो लेटर वैदिक टेक्स्ट था वो 1000 से 600 BCE के बिटवीन में लिखा गया. The period during which the Vedas were composed is known as Vedic Age. So student, what is Vedic Age? Vedic Age हम कौन से period को कहते हैं? The period during which the Vedas were composed, कि वो period जिसमें Vedas को compose किया गया, Vedas को लिखा गया, उस period को हम Vedic Age का नाम देते हैं. Clear? It is widely held that the Vedas are composed by various sages over the period of time. कि Vedas जो हैं वो लिखे गए by various sage, अलग अलग sages means होता है साधु संन्यासी, कि अलग अलग जो Vedas हैं वो अलग अलग साधुओं के द्वारा अलग अलग period में अलग समय पर लिखे गए. कि Rig Veda, Yajur Veda, Sam Veda, Athar Veda, ये अलग अलग साधुओं के द्वारा अलग अलग समय पर लिखे गए हैं.
The hymns of these Vedas were transmitted orally from one generation to the next. Hymns, hymns means होता है मंत्र, जो धार्मिक गीत जो होते हैं, मंत्र होते हैं, उन्हें हम कहते हैं hymns. The hymns written in these Vedas, जो इन Vedas में hymns लिखे हैं, मंत्र लिखे हैं, धार्मिक गीत लिखे हैं, they are transmitted. Transmit होना means होता है एक जगह से दूसरी जगह transfer होना, कि ये orally transfer हो गए. ओरली मीन्स एक ने, आपने मुझे सुनाया, मैंने किसी और को सुनाया, इस तरह से ये पास होते गए वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन. दे वर रिटन डाउन सेवरल सेंचुरीज आफ्टर दे वर कंपोज्ड. दे वर रिटन, इनको लिखित रूप में लिखा गया, क्योंकि पहले लोग के लोग लिखना नहीं जानते थे, तो इनको बाद में जाके ओरली, पहले लोग इन्हें ओरली ट्रांसमिट हुए, और जब लोगों को लिखना आया तो दे वर रिटन सेवरल सेंचुरी आफ्टर दे वर कंपोज. इनके बनने के कई सेंचुरीज बाद इनको लिखा गया. दे वर कंपोज इन वैदिक संस्कृत विच इज़ वेरी डिफिकल्ट फॉर्म ऑफ द मॉडर्न संस्कृत लैंग्वेज. कि ये जो वेदास हैं, ये लिखे गए थे सबसे पहले वैदिक संस्कृत में. वैदिक संस्कृत एक बहुत डिफ़िकल्ट फॉर्म थी संस्कृत की. जो हम आज संस्कृत, मॉडर्न संस्कृत पढ़ते हैं, इसका एक डिफ़िकल्ट फॉर्म था वैदिक संस्कृत. उसमें इनको, ऋग्वेदास को, यजुर्वेदास, सामवेदास को लिखा गया था. संस्कृत बिलोंग्स टू द फैमिली ऑफ इंडो यूरोपियन लैंग्वेज. इट इज़ सिमिलर टू मेनी यूरोपियन लैंग्वेज सच एज इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन, ग्रीक, इटालियन एंड स्पेनिश. All these languages have many words in common. कि संस्कृत जो है इंडो यूरोपियन लैंग्वेज फैमिली से बिलोंग करती है, और संस्कृत में बहुत सारे जो वर्ड हैं वो सिमिलर हैं यूरोपियन लैंग्वेज से, जैसे कि इंग्लिश से, फ्रेंच से, जर्मन, ग्रीक, इटालियन, स्पेनिश. इन भाषाओं के बहुत सारे शब्द हैं जो संस्कृत में हमें मिलते हैं. All these languages have common word. कुछ ऐसे वर्ड हैं जो संस्कृत में और इनमें कॉमन हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल द वर्ड्स मात्र. हम एक एग्जाम्पल देखते हैं कि मात्र जो संस्कृत का वर्ड है एंड मदर इन इंग्लिश हैव द कॉमन ओरिजिन. इन दोनों वर्ड का जो ओरिजिन है वो एक ही कॉमन ओरिजिन माना जाता है. क्लियर स्टूडेंट्स? नाउ मूव टू नेक्स्ट पैराग्राफ. ऋग्वेदा. ऋग्वेदा इज द ओल्डेस्ट ऑफ ऑल द फोर वेदास. इट इज कंपोज्ड अबाउट 3500 ईयर्स एगो. आउट ऑफ दीज फोर वेदास, हमने फोर वेदास पढ़े, ऋग्वेदा, सामवेदा, यजुर्वेदा एंड अथर्वेदा. इन चारों वेदास में से द ओल्डेस्ट वेदा, सबसे पुराना वेदा जो हम मानते हैं कि सबसे पुराना वेदा कौन सा है, ऋग्वेदा. ऋग्वेदा इज द ओल्डेस्ट ऑफ फोर. चारों में सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है, ऋग्वेदा. एंड इट इज कम्पोज अबाउट 3500 ईयर्स एगो. और ऐसा माना जाता है कि ये आज से 3500 साल पहले बनाया गया था. इट कंटेन्स 1028 हिम्स विच आर डिवाइडेड इनटू 10 पार्ट्स. कि ऋग्वेदास में 1028 हिम्स हैं. हिम्स मीन्स, अभी मैंने आपको बताया, मंत्र, धार्मिक गीत को कहते हैं हम हिम्स. तो ऋग्वेदा में 1028 हिम्स हैं जिन्हें हमने 10 पार्ट्स में डिवाइड किया है. It is a collection of prayers offering to Agni, the god of the fire god, Indra, the warrior god, Varuna, Surya, and the other gods by various families of poets and sages. Ki hym Rig Veda mein kya hai? It is a collection of prayers. Ki isme alag alag tarah ki prayers hain jo dedicated hain different type of gods, offering to the gods, jaise god Agni, fire god hai, Indra, द वॉरियर गॉड हैं, द वरुणा, सूर्या. तो अलग अलग गॉड्स के लिए इसमें प्रेयर्स बताई गई हैं डिफरेंट सीजेस के द्वारा. नाउ डिड यू नो द सामवेदा कंटेन ट्यून्स फॉर द प्रेयर्स फॉर द ऋग्वेदा. सामवेदा में क्या है स्टूडेंट, सामवेदा में भी प्रेयर्स हैं जो कि ऋग्वेदा में जो प्रेयर्स हैं उनकी जो ट्यून दी गई है, जो उनकी ट्यूनिंग है, वो सामवेदा में मेंशन की गई है. द यजुर्वेदा कंटेन मंत्रास to be recited when performing rituals. यजुर्वेदा में क्या लिखा गया है, यजुर्वेदा में मंत्रास हैं, वो मंत्र हैं जो हम रिचुअल सेरेमनीज में, अपने धार्मिक पूजा पाठ में जो मंत्र उच्चारण करते हैं वो सारे लिखे गए हैं यजुर्वेदा में. एंड लास्ट वन, फोर्थ वन इज अथर्वेदा. द अथर्वेदा कंटेन्स सॉन्ग्स, स्पेल्स एंड मैजिकल चार्म्स टू कास्ट अवे ईविल
स्पिरिट्स, कि जो बुरी आत्माओं को जो से जो लड़ने के लिए, ईवल स्पिरिट से लड़ने के लिए जो मंत्र यूज़ करते हैं हम, जो तंत्र मंत्र में जो तांत्रिक लोग जो जिन मंत्रों का उच्चारण करते हैं, वो सारे जो मंत्र हैं वो अथर्ववेदा में लिखे गए हैं। क्लियर स्टूडेंट? आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज। नाउ स्टूडेंट, एज आई टोल्ड यू, व्हाट आर आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज? द सोर्सेज विच वी गेट थ्रू एक्सकलवेशन, कि जो सोर्सेज हमें एक्सकलवेशन से मिलते हैं, खुदाई करके मिलते हैं, उन्हें हम आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज कहते हैं। द इंफॉर्मेशन डिराइव्ड फ्रॉम द हिम्स ऑफ द वेदास आर ऑल्सो कंपेयर्ड एंड स्टडीड बाय द हिस्टोरियंस अलॉन्ग विद द मटीरियल रिमेन्स ऑफ द आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज ऑफ दिस पीरियड। द इंफॉर्मेशन डिराइव फ्रॉम द हिम्स ऑफ वेदास, कि वेदास के जो हिम्स हैं, जो मंत्र हैं, उच्चारण हैं, जो गीत है, उनसे जो इन्फॉर्मेशन मिलती है, उनको हिस्टोरियंस ने कंपेयर किया है मटीरियल रिमेन्स ऑफ आर्कियोलॉजिकल, जो हमें एक्सकलवेशन से जो सोर्सेज मिले हैं उनको, और वेदास से जो इन्फॉर्मेशन मिलती है उसको कंपेयर किया है हिस्टोरियंस से। देन दे राइट, पॉटरी रिमेन्स फाउंड फ्रॉम द वास्ट रिवराइन रीजन ऑफ द नॉर्थ एंड द नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया हेल्प टू रिकंस्ट्रक्टिंग द हिस्ट्री ऑफ द वैदिक पीरियड। द पॉटरी रिमेन्स, कि आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज में जो पॉटरी रिमेन्स मिले हैं, यानी पॉटरी के जो रिमेन्स टुकड़े मिले, अवशेष मिले हैं, फाउंड फ्रॉम द वास्ट रिवराइन रीजन, और वो कहाँ मिले हैं? रिवराइन रीजन। रिवराइन मीन्स होता है सिचुएटेड नियर द रिवर, नदी के किनारे, नॉर्थ एंड द नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, जो इंडिया के नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में जो रिवराइन रीजन है, नदी के पास का जो एरिया है, वहाँ पे पॉटरी रिमेन्स मिले हैं जो हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट करने में, वैदिक पीरियड की हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट करने में हेल्प करते हैं। टू टाइप ऑफ पॉटरीज आर ऑफ ग्रेट सिग्निफिकेंस, दो तरह के पॉटरी मिली हैं। वन इज पेंटेड ग्रे वेयर, पेंटेड ग्रे वेयर को हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं PGW, पेंटेड ग्रे वेयर। एंड सेकेंड वन इज ब्लैक एंड रेड वेयर, ब्लैक एंड रेड वेयर का शॉर्ट फॉर्म है BRW। तो PGW इज फाउंड एट द एक्सकलवेशन साइट सच इज हस्तिनापुर एंड अतरंजी खेर, की PGW यानी पेंटेड ग्रे वेयर, जो ग्रे कलर की पॉटरी है, पेंटेड ग्रे कलर किया हुआ है उन पॉटरी आइटम पे, वो मिली हैं एक्सकलवेशन साइट्स। एक्सकलवेशन मीन्स होता है खुदाई, कि जिन साइट्स मतलब होता है प्लेसेस, कि वो प्लेसेस, वो खुदाई वाली जगह, जैसे कि सच एज हस्तिनापुर और अतरंजी खेर और हस्तिनापुर में पेंटेड ग्रे कलर की पॉटरी मिली है। जबकि BRW यानी ब्लैक एंड रेड वेयर की जो पॉटरी है, ब्लैक और रेड वेयर की कलर की जो पॉटरी है, वो कौन सी एक्सकलवेशन साइट्स में मिली है? नियर द गंगा वैली। बोथ लिटररी एंड आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हेल्प अस टू रिकंस्ट्रक्ट द हिस्ट्री ऑफ द पीपल ऑफ द वैदिक एज। दीज पीपल वर कॉल्ड द आर्यंस, कि बोथ, दोनों लिटररी सोर्स एज वेल एज आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज, दोनों सोर्सेज, लिटररी सोर्सेज और आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हेल्प करते हैं हमारी हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट करने में, इतिहास को जानने में हेल्प करने में, वैदिक एज के बारे में इंफॉर्मेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। दीज पीपल वर हिस्ट्री ऑफ द पीपल ऑफ वैदिक एज, वैदिक एज में जो लोग थे उनके इतिहास को जानने में लिटररी सोर्स और आर्कियोलॉजिकल सोर्स हमारी हेल्प करते हैं। एंड दीज पीपल वर कॉल्ड आर्यन, उस समय के जो लोग थे वैदिक एज के, उन्हें हमने किस नाम से जानते हैं? आर्यंस। क्लियर स्टूडेंट्स? नाउ नेक्स्ट पैराग्राफ इज एक्सटेंड। एक्सटेंड मीन्स होता है फैलाव, विस्तार, कि कौन कौन से एरियाज थे जहाँ पे ये एरियाज फैले हुए थे, वैदिक एज के जो लोग थे, आर्यंस थे, वो फैले हुए थे। द वेदास टेल अस अबाउट द जियोलॉजिकल एक्सटेंट ऑफ प्लेस, कि वेदास में हमें जियोलॉजिकल एक्सटेंट यानी इन प्लेसेस के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। सेवरल रिवर्स सच एज सिंधु, सरस्वती, गोमती आर मेंशन इन द हिम्स ऑफ ऋग्वेदा, कि ऋग्वेदास में बहुत सारी रिवर्स के बारे में मेंशन है, जैसे सिंधु रिवर के, सरस्वती रिवर के, गोमती रिवर के बारे में मेंशन किया गया है। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिवर्स सीम्स टू बी द सिंधु एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज, कि सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट रिवर मानी जाती है सिंधु रिवर, जो उस समय की थी, एंड इट्स ट्रिब्यूटरीज और उसकी ट्रिब्यूटरीज। ट्रिब्यूटरीज होती हैं हेल्पिंग रिवर्स, जो मेन रिवर में आकर मिलती हैं, छोटी नदियाँ, वो होती हैं ट्रिब्यूटरीज। जैसे कि यहाँ नाम दिए हुए हैं सतुंद्री यानी सतलुज, विपास, बनास,
पारुषनी रावी अस्किनी चनाब विताशा झेलम एंड सरस्वती. द रिवर गंगा एंड यमुना आर मेंशनड ओनली वंस. कि जो ऋग्वेदा है उसमें सिंधु सरस्वती गोमती रिवर का मेंशन है, लेकिन गंगा और यमुना रिवर को केवल एक बार ही उनका नाम मेंशन किया गया है. From this it appears that the Aryans lived in a geographical area covered by the Afghanistan, Pakistan and the Phrygians of Western Europe. कि जो Aryans हैं उनका extent ऐसा माना जाता है कि उनका जो living place था, living area था, Afghanistan, Pakistan and the Phryg means होता है student edges यानी किनारे. किसके किनारे? Of Western यूपी, यानी वेस्टर्न यूपी का पार्ट, अफगानिस्तान का पार्ट और पाकिस्तान का, पंजाब का एरिया, इस एरियाज में थे आर्यंस रहते थे. बट द मेन फोकस ऑफ द वैदिक कल्चर सीम्स टू हैव बीन द पंजाब एंड द दिल्ली रीजन. लेकिन सबसे ज़्यादा जो आर्यंस का रहने की जगह है, वैदिक कल्चर डेवलप हुआ है, वो पंजाब और दिल्ली रीजन में है. लेटर द आर्यंस ईस्टवर्ड कवर्ड द होल ऑफ द वेस्टर्न यूपी एंड द गंगा यमुना दोआब. और ऐसा माना जाता है कि बाद में जो लेटर धीरे धीरे जो आर्यंस थे वो ईस्ट की तरफ, पहले वेस्ट साइड में थे और धीरे धीरे वो ईस्ट की तरफ मूव किया उन्होंने, और उन्होंने कवर किया द होल ऑफ वेस्टर्न यूपी, वेस्टर्न यूपी का पूरा पार्ट एंड गंगा एंड यमुना दोआब, गंगा और यमुना का दोआब एरिया. दोआब इज़ अ वेरी फर्टाइल एरिया. दोआब एरिया वो होता है जहाँ रिवर्स मिलती हैं और एक फर्टाइल एरिया डेवलप करती हैं. दिस सेट अप द किंगडम्स इन कौशाला to the east of Doab and in Kashi and the region of Varanasi. The group of people who oppose Aryans were described as Dasas or Dasyus. These people spoke different languages and did not perform sacrifices. The group of people who oppose Aryan, कि कुछ लोग थे जो उस समय आर्यन को oppose करते थे. Oppose करना means उनका विरोध करना. ये कुछ ग्रुप्स थे जो आर्यन को अपोज करते थे, जिन्हें डिस्क्राइब किया गया है, जिनके बारे में लिखा गया है कि उन्हें दासास या दस्यूस के नाम से जाना जाता था, जो आर्यंस का विरोध करते थे, अपोजिशन में थे उनके. और ये लोग, दीज पीपल स्पोक डिफरेंट लैंग्वेज, ये अलग तरह की लैंग्वेज बोलते थे, और ये कोई भी सेक्रीफाइस, कोई भी पूजा पाठ, धार्मिक कार्यक्रम परफॉर्म नहीं करते थे. लेटर द टर्म दासा केम टू बी रेफर टू स्लेव और वुमेन एंड मेन कैप्चर्ड इन वॉर. और लेटर बाद में, पहले तो दासास हम किसके लिए यूज़ करते थे? उन लोगों के लिए जो आर्यन के अपोजिशन में रहते थे. लेकिन बाद में जो दासा वर्ड था वो हमने स्लेव्स के लिए, उन गुलामों के लिए यूज़ करना शुरू किया, उन मेन और वुमेन के लिए यूज़ करना शुरू किया जिन्हें वॉर में पकड़ कर लाया जाता था, जिन्हें दास गुलाम बनाया जाता था, युद्ध में पकड़ कर लाते थे, उन्हें हमने दासास का नाम दिया. They were the property of their owners, और वो अपने मालिक की property हुआ करते थे. Yes, students. Now page number 34. As you can see, a map is given there, map of India, and you can see two shaded portion are there. One is in green, another one is a light yellow color. As you can see, the green color shaded area is the area of early Vedic civilization. जो green shaded area है, this is the area of early Vedic civilization. And another one, the light yellow shaded portion is the later Vedic civilization. दोनों civilization का अलग अलग area दिया गया है. जो green area है वो early Vedic civilization का है, और yellow portion shaded area है वो later Vedic civilization का है. Now student, back to the chapter. The Vedic literature also highlights many changes that took place from early Vedic period to the later Vedic period. Some major differences between two periods have been discussed in the table given below. Early Vedic period और later Vedic period में बहुत सारे changes थे, बहुत सारे difference थे, अंतर थे. Some major difference, जिसमें से कुछ जो important difference थे वो एक table के द्वारा हमें नीचे समझाए गए हैं. So let's read the table first. As you can see, a table is given here, early Vedic period and लेटर वैदिक पीरियड. एक टेबल दिख रही है आपको जिसमें अर्ली वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड दिया हुआ है, और इनके डिफरेंसेस अब हम पढ़ेंगे. फर्स्ट डिफरेंस इज अबाउट द लिटरेचर. अर्ली वैदिक पीरियड लिटरेचर. ऋग्वेदा वॉज कम्पोज ड्यूरिंग दिस पीरियड एंड सर्व्स एज अ सोर्स ऑफ सोर्स टू लर्न एंड स्टडी अबाउट दिस पीरियड. कि अर्ली वैदिक
वैदिक पीरियड में जो लिटरेचर था वो कौन सा था, ऋग्वेदा। कि ऋग्वेदा कंपोज्ड किया गया था अर्ली वैदिक पीरियड में, और वही उस समय की सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन है। सारी इन्फॉर्मेशन जो है अर्ली वैदिक पीरियड की हमें केवल ऋग्वेदा से मिलती है। नाउ कम टू द लेटर वैदिक पीरियड। लेटर वैदिक पीरियड में लिटरेचर सामवेदा, यजुर्वेदा एंड अथर्वेदा वर कंपोज ड्यूरिंग दिस पीरियड अलॉन्ग विद उपनिषदास, अरण्यास एंड ब्राह्मणास। इट इज बिलीव दैट द एपिक्स लाइक रामायण एंड महाभारत वर ऑल्सो कंपोज ड्यूरिंग दिस पीरियड। और लेटर वैदिक पीरियड में जो बाकी तीन बचे हुए वेदास हैं, सामवेदा, यजुर्वेदा, अथर्वेदा, तीनों जो थे वो लेटर वैदिक पीरियड में लिखे गए हैं। इसके साथ साथ उपनिषदास, अरण्यास, ब्राह्मणास, और ऐसा माना जाता है कि जो एपिक्स हैं हमारे रामायण और महाभारत वो भी लेटर वैदिक पीरियड में ही लिखे गए हैं। तो स्टूडेंट डिफरेंस क्लियर है, अर्ली वैदिक पीरियड में केवल ऋग्वेदा लिखा गया और बाकी के जो वेदास हैं वो लेटर वैदिक पीरियड में लिखे गए। नाउ कम टू द नेक्स्ट पॉइंट, अर्ली वैदिक पीरियड में पॉलिटिकल लाइफ। ड्यूरिंग दिस पीरियड देयर वर मेनी ट्राइब्स नोन एज जनास। ईच जना वॉज रूल्ड बाय द चीफ ऑफ द ट्राइब नोन एज राजना। कि अर्ली वैदिक पीरियड में देयर वॉज मेनी ट्राइब, बहुत सारी ट्राइब्स थी। ट्राइब मीन्स होता है जातियाँ, बहुत सारी जातियाँ थी जिन्हें हम जनास के नाम से जानते थे। और ईच जना वॉज रूल्ड बाय चीफ, और हर जना का यानी हर ग्रुप का अपना एक रूलर होता था जिसे राजन के नाम से जाना जाता था। द पोजिशन ऑफ राजन वॉज नॉट हेरिडिटी। यहाँ पे जो राजा की पोजिशन है वो हेरिडिटी नहीं है। हेरिडिटरी मतलब होता है वंशानुगत, यानी राजा के बाद उसका बेटा राजा बनता है, फिर उसका बेटा राजा बनता है, उस तरह को हम कहते हैं हेरिडिटी। लेकिन अर्ली वैदिक पीरियड में राजा की पोजीशन हेरिडिटी नहीं थी। सभा एंड समिति वर द ट्राइबल असेंबलीज दैट राजन टू टेक इम्पॉर्टेंट डिसीजन। सभा और समिति दो असेंबलीज थी जो राजन की हेल्प करती थी डिसीजन लेने में, निर्णय लेने में। वुमेन्स वर अटेंडेंट दीज असेंबली, औरतें भी इन असेंबलीज को अटेंड किया करती थी। पीपल गेव बाली अ वॉलेंट्री कॉन्ट्रीब्यूशन द पीपल लिस्ट ऑफ टैक्सेस दैट हेल्प्ड इन मैनेजिंग द जनाज। और उस समय के लोग एक प्रकार का टैक्स पे किया करते थे जिसे उन्होंने नाम दिया था बाली। नाउ कम टू द लेटर वैदिक पीरियड पॉलिटिकल लाइफ। द किंग बिकेम वेरी पावरफुल एंड द पोजिशन बिकेम हेरिडिटरी। कि लेटर वैदिक पीरियड आते आते राजा जो था बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हो गए थे और उनकी पोजीशन हेरिडिटरी हो गई थी। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाया हेरिडिटरी मीन्स होता है कि आफ्टर अ किंग हिज सन विल रूल, कि राजा के बाद उसका बेटा ही राजा बनता है। तो लेटर वैदिक पीरियड में राजा के बाद उसका बेटा राजा बनने लगा। द ट्राइबल असेंबली वो डिसअपियर्ड, कि ट्राइबल की जो असेंबली थी, सभा समिति, वो सब डिसअपियर हो गई, गायब हो गई। एंड वुमेन्स पोजिशन ऑल्सो डिटेरेटेड, और वुमेन्स की जो स्थिति थी वो भी डिटेरेटेड हो गई यानी बिगड़ गई। अब औरतों को उतना सम्मान नहीं मिलता था जो अर्ली वैदिक पीरियड में था। टैक्सेस वर कलेक्टेड इन प्लेस ऑफ वॉलेंट्री बाली। बाली जो पुराने समय में टैक्स था उसकी जगह अलग अलग तरह के टैक्स लगाए गए। द इनकम फ्रॉम द टैक्सेस हेल्प द किंग टू अपॉइंट ऑफिशियल। कि जो टैक्स से राजा को इनकम होती थी राजा उससे अपने ऑफिशियल्स को अपॉइंट करता था, उन्हें सैलरी दिया करता था। फॉर एग्जाम्पल बागा दुघा टू कलेक्ट द टैक्स वर बीन मैंशन इन द लेटर वैदिक पीरियड। द किंग कंडक्टेड मैनी रिचुअल्स एंड सेक्रीफाइसेस। राजा अलग अलग तरह के रिचुअल्स और सेक्रीफाइस, पूजा पाठ, धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन करता था। एग्जाम्पल्स आर गिवन हियर सच एज अश्वमेधा, राजसूर्या एंड वाजपेया दैट स्ट्रेंथन दिस इन्फ्लुएंस एंड डेमोन्स्ट्रेट हिज पावर ओवर द पीपल। जो राजा अपनी पावर को शो करने के लिए अश्वमेध यज्ञ, राजसूर्य यज्ञ, अपनी इन्फ्लुएंस को बढ़ाने के लिए, ताकत को, स्ट्रेंथ को शो करने के लिए इस तरह के रिचुअल्स परफॉर्म किया करते थे। सो दैट्स ऑल फॉर टुडेज क्लास स्टूडेंट। विल कंटिन्यू दिस चैप्टर इन आर नेक्स्ट क्लास। टिल देन स्टे सेफ, स्टे होम एंड गुड डे।